फिल्मों में या फिर असल जिंदगी में हवाई जहाज को तो आपने जरूर देखा होगा, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है आखिर ज्यादातर हवाई जहाज का रंग सफेद क्यों होता है? अगर नहीं पता तो आइए जानते हैं इस एपिसोड में। तो दोस्तों, स्वागत है आपका मिस्टीरियस अर्थ के इस एपिसोड में। वैसे तो हवाई जहाज के रंग सफेद होने के पीछे कई कारण होते हैं, लेकिन इनमें से सबसे बड़ी वजह यह है कि सफेद रंग हवाई जहाज को सूरज के किरणों से बचाता है। हवाई जहाज को ठंडा रखने में मदद करता है। सफेद रंग दूसरों रंगों की तुलना में गर्मी को हवाई जहाज से दूर रखता है। हवाई जहाज के रंग सफेद होने के पीछे दूसरा कारण यह है कि इससे कंपनी को अच्छी खासी बचत भी हो जाती है। एक हवाई जहाज को किसी दूसरे रंग से पेंट करने पर करोड़ों का खर्चा होता है, लेकिन वही अगर सफेद रंग से पेंट करे तो खर्चा कुछ लाख रुपए में ही हो जाता है। जाहिर सी बात है कि सिर्फ कलर के लिए कोई कंपनी अपना खर्च नहीं बढ़ाना चाहेगी। इसके अलावा अलग रंग से पेंट करवाने में वक्त भी ज्यादा बर्बाद होता है। ऐसा अनुमान है एक जहाज को पेंट कराने में 1 महीने का वक्त लगता है। हवाई जहाज के रंग सफेद होने के पीछे एक वजह यह भी है कि हवाई जहाज ज्यादा देर तक धूप में रहने की वजह से कोई भी दूसरा रंग धीरे धीरे उतरने लगता है, जबकि उसके मुकाबले सफेद रंग ज्यादा दिनों तक चमकदार बना रहता है। यही वो कारण है जिसकी वजह से ज्यादातर कंपनियां हवाई जहाज को सफेद रखना ही पसंद करती हैं। हवाई जहाज के रंग सफेद होने के पीछे एक महत्वपूर्ण कारण ये भी है कि हवाई जहाज में सफेद के बदले किसी और रंग का उपयोग करने से इसका वजन काफी बढ़ जाता है। इस वजह से ऑयल की खपत भी काफी बढ़ जाती है, जबकि सफेद रंग के हल्के ऑयल की खपत भी कम होती है। इससे कंपनियों का खर्च भी कम हो जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा होगा। एपिसोड अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और आने वाले ऐसे ही एपिसोड को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।